ये है भारतीय रेल। यहाँ पे जोरदार बरसात के साथ जो है बर्फबारी हो रही है और यहाँ पे रेलवे के ट्रैक मेंटेनर भीगने के लिए मजबूर है क्योंकि इनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। तो इस काम को देखते हुए आप जो है बेशक एलडीसी और जीडीसी को मर्ज करके सीडीसी का डिमांड कीजिए। देख सकते हैं दूर दूर तक छुपने का कोई जगह नहीं है। आंधी आए, तूफान आए, बरसात आए, कुछ भी आए, आपको इसी कंडीशन में